अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दिस इज़ हमदानी इलेक्ट्रॉनिक्स। तो आज हमारे पास Redmi Note 7S आया, जिसमें कि आपका जो TPC कनेक्टर यानी कि डिस्प्ले कनेक्टर है उसमें दिक्कत है, वाटर डैमेज हुआ है। तो आज हम आपको कुछ टेक्निक सिखाएंगे कैसे जो प्लास्टिक कनेक्टर है उसको कैसे सेफ़ वे में रिप्लेस किया जाता है विदाउट डेड रिस्क। क्योंकि आधे बंदे क्या करते हैं, हीट ज़्यादा मारते हैं, कनेक्टर भी जला देते हैं और डेड हो जाता है फ़ोन। देखिए इसके पीछे CPU, या मैं आपको फॉर एग्जांपल दिखा रहा हूँ। अगर आपके सामने कोई पेस्टेड CPU हो यहाँ से और यहाँ से कनेक्टर चेंज करना हो, काफ़ी दिक्कत होती है, जैसे कि आईफोन में। ठीक है, मैं आपको एक आईफोन का बोर्ड भी दिखाता हूँ। ये देखिए, ये हमारे पास आईफोन 7 का बोर्ड है। अगर इसमें चेंज करना है कनेक्टर, इसमें काफ़ी ध्यान से करना होता है। ठीक है, तो मैं आपको आहिस्ता आहिस्ता करके टेक्निक सिखाऊंगा। तो अभी हम इसका जो डिस्प्ले कनेक्टर है उसको चेंज करते हैं। ठीक है दोस्तों, पहले हम थोड़ा सा फ्लक्स लेते हैं। तो दोस्तों ये हमें स्लोली स्लोली उठाना है। ये देखिए, एकदम परफेक्टली उड़ गया। तो ये वाटर डैमेज था। वैसे तो ये साफ़ है, पर हमें इसमें रिप्लेस करना पड़ेगा, नया डालना पड़ेगा। तो अभी हम इसको हटाते हैं। ठीक है, अभी नया हम डालते हैं। पहले हम इसको क्लीन करते हैं अच्छे से।